चल चोरनी, तू काफी दिन बाद हाथ लगी है, अब तो तुझको फांसी दिलाकर ही रहूंगी। ये तो पुलिस वाली मुझको फांसी दिलाकर ही रहेगी। मुझे कुछ करना होगा ताकि मैं यहाँ से भाग सकूं। सबसे पहले हथकड़ी अपने हाथों से निकलकर इसके हाथ में लगा देती हूँ, फिर अपनी ड्रेस उतार कर इसको पहना देती हूँ और इसकी ड्रेस खुद पहन लेती हूँ। इसकी टोपी भी अपने सर पर रख लेती हूँ। इसको तो कुछ भी पता नहीं चला, अब तो मैं बच ही जाऊंगी। सर, ये रही चोरनी जिसको मैंने बहुत मेहनत से पकड़ा है। मैडम, इसने आपके ऊपर बंदूक क्यों तान रखी है? सर, इसने मुझको बंदी बना लिया है। तो देखो, तुम तो पुलिस वाली हो, इस पर से बंदूक छीनकर इसको जेल के अंदर फेंक दो। चल चोरनी जेल के अंदर। सर नहीं, इस पर विश्वास मत करो, ये तो चोरनी है, असली पुलिस वाली में हूँ। मेरी चालाकी के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो।